किसी और की सफलता पर गुस्सा आता है, आना चाहिए, क्योंकि तू जानता है तू भी वैसा बन सकता है, पर तू बना नहीं, क्योंकि तू हर बार कंफर्ट चूज करता है। लोग तुम्हें अंडर एस्टिमेट करते हैं, पर असली सवाल ये है, क्या तू खुद को कभी सीरियस लिया? हर बार जब तू डिले करता है, किसी और का ड्रीम रील में वायरल हो जाता है और तू बस स्टोरी पर रिएक्ट करता रह जाता है। तेरे एक्सक्यूजेस तुझे रात को सुलाएंगे, पर रिग्रेट सुबह उठ के कटेगा। या तो आज उठ जा और उन सबको चुप करा दे जो तेरी काबिलियत पे हंसते थे, या फिर बस जिंदगी भर उन्हें देखते रहे जो तेरे जैसे थे पर रुके नहीं।